बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तमाम व्यूअर को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। आज मैं हूं आपका मेज़बान हकीम नगमान अली डोगर कसूरी आपकी खिदमत में हाज़िर। आज का हमारा टॉपिक दोस्तों जिस मर्ज़ के बारे में है वो है नींद की हालत में दांतों का पीसना। बास लोग और ख़ास तौर पर छोटे बच्चे और औरतें नींद की हालत में जो है दांत अपने पीसती रहती हैं और उनसे तरह तरह की आवाज़ें निकलती हैं और ऐसे महसूस होता है जैसे वो कोई चीज़ चबा रहे हों और उनके साथ जो सोने वाले होते हैं अफराद वो मुतासर होते हैं। ख़ास तौर पर घर के अफराद जो होते हैं वो मुतासर होते हैं। तो उनके लिए आज बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा लेकर हाज़िर हुए हैं और इसकी वजूहात भी आपको बताएंगे। तो वो नुस्खा चंद दिन ही इस्तेमाल करने से इंशाअल्लाह इस मर्ज़ से हमेशा हमेशा के लिए आप छुटकारा हासिल कर लेंगे। तो इसकी सबसे बड़ी वजह जो है वो ये है दोस्तों कि आपके जो दांत होते हैं उनकी जड़ों में तशन्नुज होता है जो रिया की वजह से पैदा होता है। जब हमारे जिस्म में यानी हमारे पेट में रिया बहुत ज़्यादा पैदा हो जाती है तो उस वजह से जो है हमारे दांतों की जड़ों में तशन्नुज पैदा हो जाता है। तो तब हमारे ये अमल शुरू होता है दांत पीसने का नींद की हालत में। और दूसरी बड़ी वजह जो है वो छोटे बच्चे हैं जो उनके पेट में कीड़ों का होना, ये भी जो है दांत पीसने की जो है अलामत को सबब बनता है। और इसके अलावा हाजमे की ख़राबी होना, यानी आपका हाजमा ख़राब है तो उस वजह से भी दांत पीसने की जो है अलामात शो हो सकती हैं आपके अंदर। तो ये इसकी वजूहात थी। तो चलो चलते हैं उस नुस्खा की जानब जिसको आप ख़ुद बनाकर इस्तेमाल कर सकते हैं तो इस मर्ज़ से जो है छुटकारा हमेशा हमेशा के लिए हासिल कर सकते हैं। तो वो नुस्खा ये है दोस्तों, नोट फरमा लें कि आपने अजवैन देसी 50 ग्राम लेनी है और पुदीना खुश्क आपने 50 ग्राम लेना है और तेज़पात के पत्ते आपने 50 ग्राम लेने हैं। ये तीनों चीज़ें आपने पंसार स्टोर से ले लेनी है। इनको लेकर आपने 1 चमचा आपने अजवैन देसी का और 1 चमची आपने पुदीने खुश्क का और 4 से 5 पत्ते जो हैं वो तेज़पात के आपने जो है आधा किलो पानी के अंदर डाल लेने हैं। चलो आप ऐसा करें 1 पाव पानी के अंदर डाल लें। तो इनको अच्छे तरीके से आपने उबालना है। जब उबाल लें यानी कि 1 पाव पानी में से आधा पाव पानी रह जाए तो उसको आपने पुन छान के अपने पास महफूज कर लेना है। अगर इसमें चाहें तो थोड़ा सा गुड़ भी शामिल कर सकते हैं मीठा करने के लिए। तो इसको आपने उस बच्चे को पिला देना है या उस हमारे भाई को या उस हमारी बहन को पिला देना है जिसको नींद की हालत में दांत पीसने का मर्ज़ लाहक है। तो इंशाअल्लाह इसके जो है चंद दिन ही इस्तेमाल करने से इस कावा के वो दांत पीसने का मर्ज़ जो है वो ख़त्म हो जाएगा और ख़ास तौर पर जो हाजमा की ख़राबी है वो भी ठीक हो जाएगी और उन्हें भूख भी ठीक लगेगी। तो इंशाअल्लाह इस नुस्खा को इस्तेमाल करके तो आप ज़रूर जो है इससे फ़ायदा हासिल कर सकते हैं और इस मर्ज़ से महफूज रह सकते हैं। उम्मीद है कि आज की हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो जो हमारे चैनल पर नए आए हैं साथी वो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन वाले बटन को भी दबा लें ताकि उन तक हमारी नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंच सके। तो इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।